नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर आदित्य जिंदल। आई एम अ चेस्ट स्पेशलिस्ट प्रैक्टिसिंग एट जिंदल चेस्ट क्लिनिक चंडीगढ़। रेस्पिरेटरी थेरेपी का दैट इज मैकेनिकल वेंटिलेशन या वेंटिलेटर जो हम यूज कहते हैं वो करना पड़ता है। उसमें क्या होता है कि पेशेंट को बेहोश करके उसके मुंह के अंदर से लंग्स तक एक हम ट्यूब डाल देते हैं और उसके साथ वेंटिलेटर को कनेक्ट कर देते हैं। वो तभी किया जाता है अगर इतनी हालत बिगड़ चुकी हो, इतनी सीरियस हो गई हो कि पेशेंट अपने आप सांस नहीं ले सकता। ऑक्सीजन थेरेपी, बाईपैप, इस तरह की सारी जो सॉर्ट ऑफ मोडालिटीज है वो फेल हो चुकी है। तो एक मैकेनिकल वेंटिलेशन ही एक ऐसी चीज बचती है जिससे कुछ सुधार हो सकता है, हमें टाइम मिल सकता है। बेसिकली मैकेनिकल वेंटिलेशन का काम क्या होता है? इट गिव्स अस टाइम। तब जब तक हम दवाइयां देके पेशेंट की सिचुएशन सुधार ना पाए तब तक हमें वेंटिलेटर से हम पेशेंट की जो लंग्स को रिप्लेस कर दिया जाता है किस्म से, कि हम वेंटिलेटर से ही पेशेंट को ऑक्सीजन दे रहे हैं और वेंटिलेटर से ही वो कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकाल रहे हैं अंडर फुल कंट्रोल। सो दे वेंटिलेटर इज लाइक एन आर्टिफिशियल लंग जो लंग्स को रिप्लेस कर रहा है फॉर सम पीरियड ऑफ टाइम। बट ये अंडरस्टैंड करने की बात है कि वेंटिलेटर इटसेल्फ कैन नॉट क्योर द लंग डिजीज। वेंटिलेटर इज ओनली अ स्टॉप गैप अरेंजमेंट टिल द टाइम जो भी हम मेडिसिन दे रहे हैं, दवाइयां दे रहे हैं, उनसे जो लंग डिजीज है कंट्रोल ना। होपफुली इससे थोड़ी सी क्लैरिटी आई होगी कि इन तरह की मोडालिटीज में क्या डिफरेंस होता है। अगर कोई भी सवाल जवाब है तो कमेंट्स में जरूर डालें। थैंक यू।